तो मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप किस तरह अपने लैपटॉप में M2 SSD लगा सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोगों ने अपने लैपटॉप के केस को ओपन कर लेना है। तो और ये हमारे पास SSD M2 की स्लॉट है। तो यहाँ पे हम SSD M2 को यहाँ पुट कर देंगे और इसे फिक्स कर देंगे।